जी हाँ, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। कैसे हो आप सभी? आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं मोस्ट वेटेड सीएचएसएल 2018 का टियर 2 का रिजल्ट। काफ़ी बच्चों को कमेंट आ रहे थे कब रिजल्ट आएगा, तो रिजल्ट आ चुका है ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो देखते हैं कट ऑफ क्या रही है और इतनी कट ऑफ जाने का क्या कारण है। सबसे पहले हम बात करते हैं डीईओ अदर देन कैग डिपार्टमेंट, जहाँ 300 में से यूआर की कट ऑफ गई है 252 और ओबीसी की गई है 243। और अगर इसके हम बात करते हैं डीओ इन कैग, तो यहाँ पर हमें कट ऑफ जो यूआर की है 223 देखने को मिल रही है और वहीं ओबीसी की 212। अगर इसी तरह हम बात करें एलडीसी की, पीए की, एसए के, जेएसए की, जहाँ पर कट ऑफ बहुत ही कम गई है एज कंपेयर टू अदर। जैसे कि हम बात करें यूआर की, जहाँ टीयर 1 और टीयर 2 की कट ऑफ 190 गई है आउट ऑफ 300, जो कि बहुत कम कट ऑफ गई है अगर हम पिछली बार की तरह देखें। इसी तरह अगर हम बात करें ओबीसी कैटेगरी की, ओबीसी की 167, एससी की 143, एसटी की 133, जहां इस बार जो कट ऑफ गई थी वो हाई गई थी टीयर 1 की, पर जैसे यहाँ पर टीयर 2 की कट ऑफ आई है उसके अनुसार बहुत ही कम कट ऑफ गई है। तो अगर हम बात करें टीयर 1 की कट ऑफ यहाँ पर कितनी रही थी, टीयर 1 की कट ऑफ रही थी 135। तो अगर वही बात करें टीयर 2 की, मिलाकर यहाँ पर कट ऑफ गई है 190। तो अगर हम बात करें कि डिस्क्रिप्टिव की, कुल यहाँ पर जो कट ऑफ रही है वो है, तो कुल जिसके मिनिमम मार्क्स थे 55 मार्क्स वाला भी पास किया गया है टीयर 2 में। और इसी तरह जो बच्चे अब 2020 के सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं, वो अपना यहाँ पर कट ऑफ देखकर उसी हिसाब से तैयारी कर सकते हैं। अगर हम वही बात करें कि इसकी टाइपिंग टेस्ट कब होने वाला है, काफ़ी बच्चे यहाँ पर पास किए गए हैं। वैकेंसी अराउंड फिगर 5000 की है। 5000 तो कुल यूआर कैटेगरी में पास किए गए हैं एलडीसी में। तो अगर बात करें यहाँ पर कि जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो कब होगा, तो यहाँ पर पॉइंट नंबर 3 में इन्होंने साफ साफ लिखा है, द शेड्यूल फॉर होल्डिंग द डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर विल बी मेड अवेलेबल ऑन कमीशंस रीजनल ऑफिसर वेबसाइट शॉर्टली। यानी कि अगले 1.5 से 2 महीने के बीच आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। तब तक अपनी तैयारी कंटिन्यू रखिए। जिनका यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है उनको हार्दिक बधाइयाँ, और जिनका नहीं है वो अपने 2020 की तैयारी में जुट जाएं। धन्यवाद दोस्तों।